अभी अभी खुफिया सूत्रों से पता चला है कि इंटरपोल का मोस्ट वांटेड क्रिमिनल लप्पी लूथरा दिल्ली के चिहाड़ जेल से फरार हो चुका है और आगे बढ़ चला है अपने नए मिशन पर, जो है नीलकंठ महादेव जी के दर्शन करना। कसौरी मेथी से लवरेज नाली की पानी में बैठने के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि मुझे यात्राएं बहुत पसंद है, मुझे घूमना बहुत पसंद है, मुझे पहाड़ बहुत पसंद है। नेचर से मैं कनेक्ट फील कर पाता हूं और अपने आप को इन पहाड़ों पर बार बार लाने के लिए मैं खुद को कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ और इस कृत्य को मैं बोलता हूँ सेल्फ रिस्पेक्ट। खुद को आशीर्वाद देने के बाद मैं बढ़ चलता हूँ वापस इस गंडमोर के जंगल, जहाँ मेरा एक बार फिर सामना होता है वानर आर्मी से, जिन्हें देखते ही मेरी अतड़ियों की चुतड़ियों में भयानक विस्फोट सा हो जाता है। एक एजेंट के मन में डर चाहे कितना भी, उसका मोटो एक ही है, फटे तो फटे पर पोजीशन ना घटे। इसी मंत्र के सहारे मैं आगे बढ़ चलता हूँ अपनी मंजिल की ओर।